Good morning. Yeah. Good morning to bol do. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Session, and our session is in the recording process. Okay. So I welcome you all. Correct. To the learning of accountancy. First, all the best for your class 12th. Now, as I said, this session is about accountancy. First, you should know is about the subject code 055. Remember, when I ask you to write, that time you write, just now listen. Your subject code is 055. Okay. The syllabus content is divided into three parts. Part A has two volumes, volume 1 and volume 2. Correct? In volume 1, we are having 7 chapters of partnership and 1 chapter of NPO. In second volume, we are having accounting for companies. Okay. Volume 1, partnership and NPO is of 30 marks and accounting for companies is of 20 marks. Correct? This is about part A. So part A total comes to 50 marks. 30 marks partnership, 7 chapters, 10 marks for NPO and 20 marks for accounting for company. Correct? Presently, we are not, as you all are not having books, and I have asked T.S. Bibal sir to give the e-book. So I am going to start with partnership, fundamentals of partnership. Today I'll give you the basics about fundamentals of partnership. Okay. Now let me tell you about part B. Part B consists of financial statements and cash flow. Financial statements, there are three chapters related to financial statements where you'll get an idea about the what statements are prepared by a company. Then the accounting ratios and then cash flow. So first 4 chapters means chapters of financial statements and accounting ratio will be of 12 marks and last chapter cash flow will be of 8 marks. Correct? So is it clear to us? Yes, ma'am. 20. Yes, ma'am. Part A, 60 marks. Part B will be of 20 marks. Now coming to part C. Part C includes your project work. Now remember that this year you are going to appear for a written exam of 12 marks. Maybe you have to go to the different center where you are going to appear for the theory exam. So prepare like this. Next, project will be of 4 marks and Viva will be of 4 marks. Hopefully you have to go for different school where your exam center will be allotted. Is it clear to all? So this is about your syllabus. Yes, I repeat, part A, partnership and NPO in volume 1. This is of 40 marks. Volume 2, accounting for companies of 20 marks. Part B, financial statements. That includes 5 chapter. First 4 chapter will be ho rahi hai yaar, ma'am. And cash flow will be of 8 marks. Part C, project work, 20 marks. Correct? Written will be of 12 marks. Project will be of 4 marks. And Viva will be of 4 marks. Now, write fundamentals of partnership. I'll give you brief up. You write. Rough copy, nikalo chahe, whatever you want. Whatever copy you're going to maintain. Kuch nahi hai, toh last year ki copies ke sheets honge, loose sheets. You don't need to rush out. Whatever material you're having, you write it neatly and that you can paste it in your classwork copy or you can staple in your classwork copy. You're not going to write again what I'm going to speak. Okay? And okay, ma'am. E-books, I'll forward you. Greval sir, if he forwards, then I'll forward you. I'll share with you. Okay. Now let us start with accounting book construction form. See, this chapter all, last year in BS, we have taken chapter number 2, partnership. You have an idea? Forms of partnership, do you have an idea or no? पार्टनरशिप एक फॉर्म थर्ड फॉर्म था फर्स्ट था सोल ट्रेडिंग सेकंड था आपका जॉइंट इनटू फैमिली बिजनेस पार्टनरशिप बिजनेस तो ये हमारा एक आपका 30 मार्क्स का पूरा
एक कंटेंट है आपकी वन पार्ट ए में. इज इट क्लियर? नाउ फर्स्ट पॉइंट राइट मीनिंग ऑफ पार्टनरशिप. व्हाट इज पार्टनरशिप? What is partnership? Do you remember? किसी को याद है? What is partnership? Okay, I tell you, it is an agreement to carry off. It's an agreement between two or more people. Correct? आप last year की BS की book निकाल सकते हो, उसमें 1932 का भी act की भी definition है और simple words की भी definition है. तो आप सिर्फ अभी इतना लिखो मीनिंग एंड डेफिनेशन ऑफ पार्टनरशिप और दिमाग में रख लो कि आपको लास्ट ईयर की बीएस की बुक में से लिखना है. आंसर मत लिखो, सुन लो सिर्फ. जस्ट लिसन. सो इट्स एन एग्रीमेंट बिटवीन टू और मोर पर्सन टू कैरी ऑन अ लॉफुल बिजनेस. लीगल बिजनेस होना चाहिए. इलीगल बिजनेस इज नॉट कंसिडर्ड टू बी अ पार्टनरशिप बिजनेस. एंड व्हाई इट इज कैरीड ऑन? टू शेयर द प्रॉफिट्स ऑफ द बिजनेस. ओके, देन now in there is a separate act, Indian Partnership Act 1932, which regulates this partnership business. Okay, now next is your definition. As per section 4 Partnership Act, you can write from textbook. Right now don't write the answer because it is there in your textbook, but if you want, listen it. Between two or more persons, relation between two or more persons who have agreed to share the profits of the business carried on by all or any one of them acting for all. समझ में आ गई? Yes or no? Yes. देखो, जब पार्टनर्स अलग अलग अगर हम बताते हैं टू और मोर, तो मिनिमम तो टू होंगे, मैक्सिमम पार्टनर्स होंगे 50. जब पार्टनर्स अलग हैं, मतलब हर पर्सन अगर एक पार्टनरशिप फॉर्म बनाते हैं तो अलग अलग उनको हम पार्टनर्स बोलते हैं. कलेक्टिवली हम उनको फर्म बोलते हैं और जिस नाम से वो बिजनेस कंडक्ट करेंगे पार्टनरशिप में उसको बोले, वो नाम फर्म का नाम हो जाएगा. ठीक है? तो इंडिविजुअली मेंबर्स हु आर गोइंग टू कंडक्ट द पार्टनरशिप बिजनेस आर नोन एज पार्टनर्स. कलेक्टिवली दे आर नोन एज फर्म एंड देन दे हैव टू गिव अ नेम टू देयर पार्टनरशिप बिजनेस और द पार्टनरशिप फर्म. नाउ यू राइट फीचर्स, लिखे शॉर्ट में मेन पॉइंट लिखेंगे, बाकी सुनेंगे, फिर मैं आपको इसके बेस पे असाइनमेंट दूंगी, आप बड़े आराम से कर लोगे. देखो, टू और मोर पर्सन, बताइए क्या इसमें मिनिमम पर्संस? टू. मैक्सिमम पर्संस? 50. आर यू राइटिंग? आई कैन सी यू आर नॉट राइटिंग. शिकायत का सारे जाने नहीं लिख रहे. वीडियो तो ऑन रिकॉर्ड में. हर्षिता प्लीज वीडियो ऑन रखें. मैक्सिमम पर्सन कितने थे? मैक्सिमम 50. 50. 2. ठीक है. पहले लिखो सेक्शन 464. मैम आवाज नहीं आ पा रही सही से. आवाज नहीं आ पा रही मैम. डिस्टर्बेंस आ रही है. मैम सबको म्यूट कर दो. मैम डिस्टर्बेंस आ रही है. बी सेंसिबल. मैं बाद में आऊंगी जब तुम कहना मानोगे, नहीं तो फिर मैं यहाँ सारे नाम. हाँ, ऑडियो वीडियो स्टार्ट कर दियो. चलिए बिल्कुल आपस में. फर्स्ट फीचर, मिनिमम टू पार्टनर्स, मैक्सिमम 50 पार्टनर्स एज पर सेक्शन 464 ऑफ कंपनीज एक्ट 2000. सेकेंड agreement, second feature agreement must. मैम आवाज नहीं आ रही. Agreement. आवाज नहीं आ रही मैम. खड़गड़ सी आवाज आ रही है मैम. खड़गड़ सी. There must be an agreement. आवाज मैम. मैम आवाज नहीं आ रही आपकी. मैम किसी का माइक से शोर आ रहा है. मैम आवाज नहीं आ रही आपकी. मैम पीछे से बहुत ज्यादा डिस्टरबेंस आ रही है. अबे तुम तो शांत हो जाओ. इसलिए हो रहा है. किसी का माइक से शोर आ रहा है बहुत. बंद रख लो.
मैं वैसे पढ़ा क्या रहे हो? ये जो लेट आए ना वो बिल्कुल नहीं बोलेंगे, जो लेट आए बिल्कुल नहीं बोलेंगे। सेकंड फीचर ऑफ पार्टनरशिप एग्रीमेंट, देयर मस्ट बी एन एग्रीमेंट टू फॉर्म पार्टनरशिप। नाउ राइट, एग्रीमेंट कैन बी वर्बल और रिटन, इट्स नॉट नेसेसरी टू हैव। अब ये सुनना, सेकंड पॉइंट लिख लो एग्रीमेंट, उसके आगे लिखो वर्बल और रिटन, और ब्रैकेट में लिख लो नॉट कंपल्सरी टू हैव अ रिटन एग्रीमेंट। ठीक है, आगे बात, फर्स्ट पॉइंट क्लियर, टू मिनिमम 2%, मैक्सिमम 50%। सेकंड पॉइंट, एग्रीमेंट विच कैन बी ओरल और विच कैन बी रिटन। ठीक है, वो फिक्स पीरियड के लिए भी हो सकता है, पर्टिकुलर वेंचर के लिए भी हो सकता है कि ये प्रोजेक्ट के लिए हम पार्टनरशिप में एंटर कर रहे हैं। ठीक है, और हमेशा याद रखना पार्टनरशिप एक कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू क्रिएट होती है, वो जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस की तरह नहीं है कि जो सक्सेसर्स होंगे जिनका भी बर्थ उस फैमिली बिजनेस में, फैमिली में हो रहा है, वो बिजनेस के को पार्टनर्स है, ऐसा कुछ नहीं है। एक पार्टनरशिप में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है, और फिर सारे जब अग्री करते हैं तो वो बिजनेस, पार्टनरशिप बिजनेस को कंडक्ट कर सकते हैं। इसका मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट होगा जो फिक्स पीरियड के लिए हो सकता है या पर्टिकुलर वेंचर के लिए हो सकता है, और पार्टनरशिप में वो एंटर कर सकते हैं जो कॉम्पिटेंट हैं। अब ये कॉम्पिटेंट का मीनिंग सुनो, तीन कैटेगरी के पर्संस कॉम्पिटेंट नहीं कहलाते, दे आर नॉट एलिजिबल टू बी अ पार्टनर इन पार्टनरशिप फर्म। पहला कौन कॉम्पिटेंट नहीं है? माइनर, माइनर मीन्स 18 साल से छोटे। नेक्स्ट है आपका पहला माइनर, नेक्स्ट पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड, जिसका माइंड जो है स्टेबल नहीं है, मतलब वर्क काम नहीं कर सकता, अनसाउंड माइंड, जिसका माइंड साउंड नहीं है, सेकंड वो हो गया। थर्ड हो गया आपका जिसके अगेंस्ट कोई केस हो, यानी जो डिस्क्वालिफाइड हुआ है लॉ के थ्रू, लॉ ने उसको बोला है कि आप नहीं एंटर कर सकते, यानी कोई क्रिमिनल केस हो सकता है उसके अगेंस्ट या कोई कोर्ट केस हो सकता है, व्हाटएवर। तो ये तीन जने कॉम्पिटेंट नहीं है, तीन कैटेगरी के लोग कॉम्पिटेंट नहीं है, बाकी सब एंटर कर सकते हैं पार्टनरशिप बिजनेस में। तो आपका सेकंड पॉइंट क्लियर हो गया आपका एग्रीमेंट। तो एग्रीमेंट कॉम्पिटेंट लोगों के बीच में होना चाहिए, एग्रीमेंट रिटन हो सकता है या ओरल हो सकता है, जो भी चीज ओरल होगी तो देखो सबको पता है कि मैंने ऐसा नहीं बोला, इसलिए एडवाइसेबल होता है रिटन, बट इट इज नॉट कंपल्सरी। क्लियर? फिर मैंने आपको बताया ये फिक्स पीरियड के लिए हो सकता है या पर्टिकुलर वेंचर, VENTURE, वेंचर मीन्स कोई प्रोजेक्ट या कोई पर्टिकुलर, ये हम कॉन्ट्रैक्ट पे इतना टाइम के लिए है, उसके बाद हम छोड़ देंगे। ठीक है, तो ये पीरियड एंड वेंचर, उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू क्रिएट होता है और कॉम्पिटेंट लोग ही पार्टनरशिप बिजनेस में एंटर कर सकते हैं। तीन कैटेगरी आपको मैंने बताई, माइनर नहीं बन सकते पार्टनर्स, फिर जिसका माइंड अनसाउंड है वो पार्टनर ही बन सकते हैं, और तीसरी बात जो डिसक्वालिफाइड है लॉ के थ्रू वो भी पार्टिसिपेंट नहीं बन सकते, यानी पार्टनर्स नहीं बन सकते। थर्ड पॉइंट लिख लो, एग्जिस्टेंस ऑफ बिजनेस। थर्ड पॉइंट, थर्ड फीचर, फर्स्ट फीचर था टू और मोर पर्सन, सेकेंड फीचर था एग्रीमेंट, थर्ड फीचर लिख लो शॉर्ट में एग्जिस्टेंस ऑफ बिजनेस। और बिजनेस को अंडरलाइन करके समझ जाओ, सबको लास्ट ईयर पता है व्हाट इज बिजनेस, बाइंग सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। ठीक है, तो कुछ ना कुछ बिजनेस के लिए ही पार्टनरशिप हो सकती है, कोई भी चैरिटेबल, रिलीजियस या सोशल पर्पस, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ इतना लिखो, देयर शुड बी पार्टनरशिप फॉर सम बिजनेस, बिजनेस को अंडरलाइन कर लो। अब समझ लो, कोई चैरिटेबल, कोई रिलीजियस, कोई सोशल पर्पस के लिए आप पार्टनरशिप बिजनेस नहीं कर सकते, उसमें कोई ना कोई मोटिव होना चाहिए अर्निंग प्रॉफिट का। ठीक है, तो ये हो गया आपका थर्ड पॉइंट। नेक्स्ट लिखो लॉफुल बिजनेस, फोर्थ पॉइंट लिखो लॉफुल बिजनेस, फर्स्ट, और बस छोटा सा ब्रैकेट में लिख लो लीगल, बिजनेस लॉफुल होना चाहिए, यानी जो लॉ रेकॉग्नाइज कर सकता है कि हाँ ये बिजनेस ठीक है वही कंडक्ट हो सकता है, अदरवाइज नॉट पॉसिबल, सो इट शुड बी लीगल। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट, प्रॉफिट शेयरिंग, ध्यान से सुनना, एग्रीमेंट होगा प्रॉफिट शेयरिंग के लिए, पर ऑफकोर्स याद रखना बिजनेस जो है वो रिवॉर्ड है अनसर्टेनिटीज का, इसका मतलब लॉसेस भी हो सकते हैं,
तो ये मत सोचना सिर्फ प्रॉफिट के लिए पार्टनरशिप हो रही है, अगर लॉसेस होगा तो वो भी शेयर करेंगे पार्टनर्स अपने आप में, ठीक है। पर ये जरूरी नहीं है, आप हमने लास्ट ईयर एक्टिव पार्टनर्स, स्लीपिंग पार्टनर्स, नॉमिनल पार्टनर्स, पार्टनर्स का एस्टोबल, कितना सारा बीएस में सीखा है, तो ये जरूरी नहीं है कि सारे पार्टनर्स जो हैं उनको लॉस बियर करना होगा, उनमें एग्रीमेंट होगा इसके लिए। तो याद रखो यहाँ प्रॉफिट शेयरिंग, यानी प्रॉफिट शेयरिंग एक एग्रीड रेशियो के हिसाब से होगी, अगर लॉसेस हैं तो लॉसेस भी शेयर करने पड़ेंगे, पर कोई कंपल्सरी नहीं है कि सारे पार्टनर्स को लॉसेस शेयर करने पड़ेंगे। नेक्स्ट, और ये याद रखना कि ये भी लायबल, ये भी इस तरह से एग्रीमेंट हो सकता है कि पार्टनर्स जो है उनमें से कोई भी एक लायबल हो सकता है फॉर लॉसेस, अदरवाइज वो ऐसा नहीं है, करेक्ट। हो गया फिफ्थ पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट टू अ मोर पर्सन, सेकेंड पॉइंट एग्रीमेंट विच कैन बी ओरल और रिटन, थर्ड पॉइंट देयर शुड बी सम बिजनेस, देयर कैन नॉट बी एनी पार्टनरशिप फॉर सोशल, फॉर रिलीजियस और फॉर चैरिटेबल पर्पस। फोर्थ पॉइंट है लॉफुल बिजनेस, जो भी बिजनेस होगा वो लीगल होना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट प्रॉफिट शेयरिंग होगा एग्रीमेंट के हिसाब से। यही मैं आपको एक छोटी सी बात और बता देती हूँ, आगे आएगा उसके बारे में। अगर एग्रीमेंट नहीं है, यानी पार्टनरशिप डीड नहीं है, लास्ट ईयर आपने पार्टनरशिप डीड का टॉपिक समझा है, अगर डीड नहीं है तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 एप्लीकेबल होगा, सही है, तो एग्रीमेंट के हिसाब से, नहीं तो 1932 के एक्ट के हिसाब से। और लास्ट फीचर है आपका, बिजनेस कैन बी कैरिड ऑन बाय ऑल और एनी वन ऑफ देम एक्टिंग फॉर ऑल, या तो सारे पार्टनर एक्टिव हो सकते हैं और वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, नहीं तो कोई भी एक जने को बोल देंगे कि भाई हम पार्टनर तो हैं, हम सब कुछ, हम कैपिटल कंट्रीब्यूट करेंगे, हम अपनी लायबिलिटी को बेयर करेंगे, हम प्रॉफिट या लॉसेस को शेयर करेंगे एग्रीमेंट के हिसाब से, नहीं तो पार्टनरशिप एक्ट के हिसाब से, 1932 के हिसाब से, ठीक है, तो ये बोल सकते हैं। पर आप ये वाला पार्टनर, एक पार्टनर को डिजाइन कर सकते हैं या बोल सकते हैं, दो पार्टनर बोल सकते हैं कि भाई आपको सारा काम आपको देखना है, अगर दो हैं तो उनमें से एक कर सकता है, दो से ज्यादा हैं तो वो अपने आप डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ एक पॉइंट समझना है, सिक्स पॉइंट में म्यूचुअल एजेंसी, लिखो ये वर्ड म्यूचुअल एजेंसी, यानी हर पार्टनर एजेंट भी है, AGENT एजेंट, और हर पार्टनर प्रिंसिपल भी है, समझ गए। एजेंट कैसे, एजेंट का मतलब हो गया कि वो सारे पार्टनर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी अब उसके एक्ट के थ्रू, मतलब वो जो काम कर रहा है उसके थ्रू वो बाकी पार्टनर्स को बाइंड कर रहा है, BIND, बाइंड मींस उन पार्टनर्स को उसके एक्ट से असर हो सकता है। और एज प्रिंसिपल, स्पेलिंग लिख लो PRINCIPAL एज मेन प्रिंसिपल, यानी कि बाकी सारे जो काम कर रहे हैं उससे उनके ऊपर भी फर्क हो सकता है, ठीक है। अभी मैंने आपसे रिक्वेस्ट की कि आप सारे चुप रहेंगे ताकि ये जो इतनी मेहनत हो रही है, स्कूल इतनी मेहनत कर रहा है आपके लिए, उसमें मान लीजिए आप में से कोई जनाब शैतानी करेगा या डिसोबीडियंस क्रिएट करेगा तो बाकी जो टाइम डिवोट कर रहे हैं उनके ऊपर असर होगा कि नहीं होगा। इसी छोटे से उससे समझ जाओ कि हर पार्टनर दो रोल्स प्ले करता है, एक एजेंट का और एक प्रिंसिपल का। एज एजेंट उस वो जो काम करेगा, यानी उसके जो एक्ट्स हैं वो बाकी सब पर असर होंगे, और एज प्रिंसिपल बाकी सबके एक्ट्स पर उसका असर होगा, मतलब उस पर असर होगा, समझ गए। इसको बोलते हैं म्यूचुअल एजेंसी। तो याद रखना ये म्यूचुअल एजेंसी वर्ड लिख लेना, और आपका मेन फीचर है कैरिड ऑन बाय ऑल और एनी वन ऑफ देम एक्टिंग फॉर ऑल। एक्टिंग वन कैरी कर रहा है तो वो प्रिंसिपल भी है और एजेंट भी है, और सारे मिलके कर रहे हैं तो वो आपस में एक दूसरे के लिए एजेंट और प्रिंसिपल दोनों। क्लियर है सिक्स पॉइंट्स, ठीक है। फीचर्स अब लिखो नेक्स्ट, राइट्स ऑफ पार्टनर, शॉर्ट में लिखना, बहुत आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है। पहला राइट क्या है, क्या लिखना है? नेक्स्ट टॉपिक देखो, पहला टॉपिक था मीनिंग, दूसरा टॉपिक था डेफिनेशन जो आपको चैप्टर टू लास्ट ईयर की बीएस की बुक में से लिखना था, तीसरा टॉपिक था आपका, बताओ क्या लिखा आपने,
छह ये क्या लिखे हैं? What have you written? Features. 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 Keep it up. Features. Write the next topic. Rights. I'll give you 9 rights. बहुत simple. Simple language में लिखवा रही हूँ. लिखो. First right. Right to share profit / losses in agreed ratio. ठीक है? अगर deed नहीं है तो Indian Partnership Act 1932 applicable होगा. वो मैं आगे बताऊंगी आपको. Right to share profits or losses. Please fast profits or losses in agreed ratio. Second point. अब right right बार बार मत लिखना. Right के नीचे dot डालते जाना. Right to take part in management. हर partner को right होता है management में part लेने का. ठीक है? अगर वो ठीक है. थर्ड राइट टू बी कंसल्टेड. कंसल्ट काय में करना कि जो भी बिजनेस कंडक्ट हो रहा है उसमें हर पार्टनर के ओपिनियन लेनी चाहिए. ठीक है? तो राइट टू बी कंसल्टेड कि भाई हम ये काम कर रहे हैं मिलके, तो हर एक को अपना व्यू रखने का पूरा राइट है. थर्ड, दिस वाज योर थर्ड. अगेन फर्स्ट राइट टू शेयर प्रॉफिट एंड लॉसेस. नेक्स्ट right to take part in the management of the business. Third हो गया आपका right to be consulted. उसे उसको consult करना पड़ेगा. बाकी सब partners हर partner को consult करेंगे, यानी मिलके काम करेंगे. Next होगा right to inspect the books. Books of account जो है उनको उनको inspect करने का right मिलेगा. और वो चाहे तो वो copy भी ले सकता है. ठीक है? ओके ओके. नेक्स्ट होगा आपका नेक्स्ट राइट नॉट टू अलाउ द एडमिशन ऑफ पार्टनर. कोई ऐसा नहीं है कि कोई भी पार्टनर आता जाए. मान लो 6 जने मिलके पार्टनरशिप बिजनेस कर रहे हैं और एक एक्स करके जना आना चाहता है, पर उनमें से पार्टनर नंबर 3 को प्रॉब्लम है, एक्स को नहीं आने देना चाहते हैं, तो वो मना कर सकता है. तो राइट नॉट टू अलाउ एडमिशन ऑफ अ न्यू पार्टनर. मतलब उसको राइट है, हर पार्टनर को राइट है कि वो डिनाई कर सकते हैं कि भाई नहीं, हम इस पार्टनर को नहीं आने देंगे. सिक्स्थ राइट टू रिटायर. राइट टू रिटायर पर नोटिस देना पड़ेगा. ठीक है? करेक्ट. Right to retire by giving a proper notice. Next, 7th, ध्यान से लिखना. Right to receive interest on loans. Right to receive interest on loan. कोई partner business को, जो भी वो conduct कर रहे हैं business, उसमें किसी partner के पास पैसा है, तो partners क्या करेंगे? आपस में बाहर से पैसा लेने की जगह वो क्या करेंगे बच्चों? कि वो जिस पार्टनर के पास पैसा है उससे बोल सकते हैं कि आप दे दो पैसा, लोन के फॉर्म में हम इसको कंसिडर करेंगे और आपको ये रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा. तो एग्रीड होगा तो उस रेट पे मिलेगा. अगर एग्रीड नहीं होगा तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट बोलती है नुकसान भी हो, पर अगर किसी पार्टनर ने लोन दिया है पार्टनरशिप बिजनेस को, तो उसको 6% पर एनम के हिसाब से रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा उसके लोन अमाउंट पर. ठीक है? तो ये मैंडेटरी है, चाहे नुकसान में भी जाए बिजनेस, पर जिस पार्टनर ने पार्टनरशिप बिजनेस के लिए लोन दिया है तो उसको राइट जरूर है कि उसको इंटरेस्ट मिलेगा, वेदर इट इज लॉस. करेक्ट? या तो एग्रीड होगा बच्चों, अगर एग्रीमेंट नहीं होगा तो 6% कंपल्सरी देना पड़ेगा, वेदर दे आर इनकरिंग लॉसेस ऑल्सो. तो ये था आपका 7th पॉइंट. A partner has a right to receive loan at an agreed rate or 6% per annum. ये याद रखो. अगर 6% per annum याद रखना, agreed नहीं है यानी deed नहीं है, तो ये partnership act 1932 के हिसाब से है. देखो next. अगर किसी पार्टनर ने एक्सपेंस इनकर किया है, पहले सुन लो फिर मैं आपको बताऊंगी, वो वर्ड्स लिख लेना. ठीक है? फर्म के नाम पे एक्सपेंस मतलब बिजनेस के लिए खर्चा करा है, वो पार्टनर ने दिया है, तो पार्टनरशिप बिजनेस जो है यानी उसको पैसा मिलेगा. ही विल बी इंडेमनिफाइड. अब आप शॉर्ट में लिख लो एक पॉइंट.
a partner will be indemnified ne likhna to will likh lo he will get the amount of expense incurred by him for the firm business correct so kya tha partner will be a partner will get the amount for the expenses he has incurred for firm's business or last ninth right agar koi emergency situation hai emergency word likh lo situation emergency ki hai to wo apne best judgment ke hisab se us samay uska dimag kya kehta hai ya best जजमेंट क्या है उस हिसाब से वो एक्ट कर सकता है यानी डिसीजन ले सकते हैं ठीक है ओके तो ये 9 राइट्स है लास्ट में रिकॉल कर लेंगे और इसके बेस पे आपको मैं देखो लिखवाऊंगी तो बहुत टाइम लगेगा सबको इससे अच्छा मैं आपको एक नेक्स्ट टॉपिक भी करवा देती हूँ लिखो पार्टनरशिप डीड ठीक है सबसे पहले लिखा मीनिंग फिर लिखा डेफिनेशन फिर लिखा फीचर्स फिर लिखा राइट्स अब आ जाओ डीड पर सबको लास्ट ईयर 11-12 डीड में जो कंटेक्स्ट है वो याद है ना सबको उसी का एक्सटेंशन लिखो जल्दी से पॉइंट नंबर 1 नेम एंड एड्रेस ऑफ फर्म ठीक है सेकंड नेम एंड एड्रेस ऑफ पार्टनर्स आप चाहो फर्स्ट क्या था बुक रेफर कर लो मैं आपको बोल देती हूँ नहीं लिखना है तो आप सुन लो और लास्ट ईयर की बुक में से कर लेना बोलो क्या क्या कहते हो फर्स्ट क्या था फर्स्ट बता दूं मैम देखो 37 पे बंद कर दूंगी क्योंकि आपका 40 पे नई क्लास है ठीक है तो देखो फर्स्ट हो गया नेम एंड एड्रेस ऑफ फर्म सुन लो सारे नेम एंड एड्रेस ऑफ पार्टनर्स फिर एड्रेस ऑफ द प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस यानी मेन जगह कहाँ से वो काम कर रहे हैं वो ठीक है नेक्स्ट हो गया आपका पार्टनरशिप बिजनेस कब शुरू हुई ठीक है उसको बोलते हैं डेट ऑफ कमेंसमेंट कब शुरू हुआ बिजनेस ठीक है फिर वो जो बिजनेस करना चाह रहे हैं उसका नेचर क्या है मैन्युफैक्चरिंग है ट्रेडिंग है सर्विस प्रोवाइडिंग है तो नेचर नेक्स्ट है कितना कैपिटल दे रहा है और पार्टनर ये मेंशन होना चाहिए ठीक है कितना पार्टनर दे रहा है कैपिटल ओके अब कैपिटल के लिए यहाँ सिर्फ अभी नाम पता कर लो बाकी आगे आगे की क्लास में आ जाएंगे कैपिटल अकाउंट तुमको सबको पता है लास्ट ईयर हमने कैपिटल अकाउंट बनाया था प्रोप्राइटर का क्योंकि सोल ट्रेडिंग थी पूरी बुक ठीक है पर यहाँ पार्टनर्स हैं तो मिनिमम तो 2 है तो कैपिटल अकाउंट बनेंगे कैपिटल अकाउंट बनाने के 2 मेथड्स हैं एक होता है फिक्स्ड और एक होता है फ्लक्चुएटिंग बस सिर्फ 2 नाम याद कर लो अभी फिक्स्ड और फ्लक्चुएटिंग पॉइंट नंबर 7 है इंटरेस्ट का जो पार्टनर ने लोन दिया है उस पर कितना इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन लोन पॉइंट नंबर 8 रेट ऑफ इंटरेस्ट इफ अलाउड इफ जरूरी नहीं होता है देखो लोन पे इंटरेस्ट देना जरूरी है बिजनेस को पार्टनर को पर जो कैपिटल दिया है उसमें इंटरेस्ट देना जरूरी नहीं है अगर उन्होंने एग्री नहीं किया है तो ठीक है पार्टनरशिप एक्ट जो है 1932 वो बोलता है कि अगर डीड साइलेंट है तो कोई भी इंटरेस्ट नहीं देना है ठीक है तो ये याद रखना इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग If any का मतलब है बेटा कंपलसरी नहीं है कि ड्रॉइंग्स है तो उस पर आप इंटरेस्ट चार्ज करो सबको पता है ड्रॉइंग्स का मतलब क्या होता है कैपिटल या प्रॉफिट में से पैसा निकालना उसको ड्रॉइंग्स बोलते हैं पर्सनल यूज के लिए ठीक है फिर पीएसआर एग्रीमेंट के हिसाब से और अगर एग्रीमेंट नहीं है तो अभी आपको बता देती हूँ इक्वली होता है ठीक है अगर मान लो पार्टनरशिप नहीं है जैसे दो पार्टनर है ए और बी दो पार्टनर है वो बोलते हैं कि 3:4 के हिसाब से हम शेयर करेंगे पर मान लो उन्होंने ये एग्रीमेंट किया ही नहीं है तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 एप्लीकेबल होगा उस हिसाब से ए और बी आधा आधा बांटेंगे सपोज 5,000 प्रॉफिट है तो 2,500 दोनों को मिल जाएगा इसको बोलते हैं प्रॉफिट पीएसआर जो मैं बोलूंगी तो वो समझ जाना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के लिए है उसके बाद आता है सैलरी एंड कमीशन इफ पेबल कंपल्सरी नहीं है सैलरी या कमीशन देना अगर डीड साइलेंट है तो बेटा नहीं दिया जाएगा सैलरी या कमीशन नेक्स्ट है सेटलमेंट ऑफ अकाउंट अकाउंट की सेटलमेंट की बारी कब आती है बेटा हमारा जब ये 5th या 6th चैप्टर आएगा तब आएगी सबसे पहले आपका रिटायरमेंट डेथ
पार्टनरशिप डिसॉल्व हो रही है तब आएगी बारी ठीक है तो आप बस सिर्फ इतना लिख लो सेटलमेंट ऑफ अकाउंट्स फिर वैल्यूएशन ऑफ असेट्स जब रिकंस्टिट्यूशन होता है पार्टनर दोबारा बनती है तो रिकंस्टिट्यूशन हो गया पार्टनर का तो रिकंस्टिट्यूशन होगा तब वैल्यू असेट्स की वैल्यूएशन होगी ठीक है तो सेटलमेंट ऑफ अकाउंट वैल्यूएशन ऑफ असेट्स उसके बाद आता है अकाउंटिंग पीरियड कितना कब क्लोज करोगे कुछ लड़ाई झगड़े कुछ है तो वो कैसे सेटल होंगे और ऑडिटर अगर अकाउंट्स को प्लीज तो उसको आप कैसे सेटल करोगे आप एक इम्पोर्टेंट सुन लो क्योंकि इसी पर बेस्ड आपका असाइनमेंट है और टाइम कम है तो मैं इसका आपको फोटो क्लिक करके व्हाट्सएप पे शेयर करूंगी पर सुन लो अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो देखो पांच पॉइंट इंपॉर्टेंट है आज के लिए आपके पीएसआर अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है ठीक है तो पीएसआर इक्वल प्रॉफिटिंग रेशियो इक्वल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नॉट अलाउड 1932 का एक्ट बोलता है कि अगर डीड नहीं बनी है तो इंटरेस्ट नहीं देना है कैपिटल पर पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग नहीं चार्ज करनी है इंटरेस्ट ऑन लोन डीड में मेंशन नहीं है तो बताओ कितना देंगे 6% पर एनम पीए लिखना है जरूर और सैलरी और कमीशन पांचवी बात आज के लिए सैलरी या कमीशन तो उसमें आपको मता रहे नहीं देना है अगर डीड में कुछ नहीं मेंशन है कि सैलरी या कमीशन देना है तो फिर बिल्कुल नहीं दी जाएगी ठीक है अच्छा अब देखो क्योंकि मेरे हिसाब से 6 मिनट का टाइम है आपके पास तो मैं आपको ये बोल रही हूँ कि मेरे पास कुछ और प्रोविजंस भी है माइनर का एडमिशन ठीक है एडमिशन ऑफ पार्टनर में क्या करना है रिटायरमेंट में क्या करना है डिसॉल्यूशन में क्या करना है रजिस्ट्रेशन के बारे में क्या होगा पार्टनरशिप वो तुम सबको पता है वो ऑप्शनल है कंपलसरी नहीं है ठीक है राइट टू टेक पार्ट किस तरह से डिसीजन मेकिंग में या एक्टिविटीज को कंडक्ट करने के लिए कैसे पार्टिसिपेट करना है कुछ इस तरह के इम्पोर्टेंट प्रोविजन है जो आज के लिए रह गए हैं वो मैं आपको उसकी पिक सेंड कर दूंगी और साथ साथ में एक असाइनमेंट बनाऊंगी शाम तक आपको विद इन अर्लीस्ट मैं आपके साथ शेयर करूंगी उसको आप इफ यू आर हैविंग अ कॉपी कॉपी में कर लेना अगर आपके पास कॉपी नहीं है मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है लू शीट्स लास्ट ईयर की कॉपीज पड़ी होंगी उसमें से निकाल लो उसमें कर लो असाइनमेंट वन लिखना डेट लिखना आज की और उस हिसाब से आप कर लेना किस तरह के असाइनमेंट्स होंगे देखो बहुत बढ़िया देखो हम क्वेश्चन ऐसा होगा कि डीड नहीं है डीड इज नॉट देयर यानी डीड इज नो अग्रीड तो 1932 का एक्ट एप्लीकेबल होगा ठीक है सपोज कोई पार्टनर बोल रहा है मैंने मैंने इतना टाइम एक्स्ट्रा डिवोट किया है तो चलो आप मुझे सैलरी दो 10,000 रुपए दो मैंने तो 4 घंटे तुमसे ज्यादा लगाए तो आप बताओ क्या होगा नहीं दी जाएगी उसको कोई पार्टनर बोलता है कि मैंने इतने की सेल करवाई ठीक है मुझे कमीशन दिया जाए 3% या 4% या 5% वो नहीं देंगे ठीक है कोई नया पार्टनर एडमिट करने के लिए मतलब एक पार्टनर एग्जिस्टिंग पार्टनर चाह रहा है कि उसका दोस्त या कोई उसका नोन या कोई रिश्तेदार ज्वाइन करना चाहता है तो डीड नहीं है उसका मतलब 1932 के बिल्कुल नहीं होगा नो पार्टनर कैन बी एडमिटेड अगर कोई किसी ने ऑब्जेक्शन लगाया तो नहीं होगा ठीक है ना एक पार्टनर है पर पार्टनर दूसरा पार्टनर बोलता है नहीं भाई ये तुम्हारा दोस्त नहीं है वो नहीं है ठीक है और डीड नहीं है एक पार्टनर ने सपोज पार्टनर सी ने 10,000 रुपए लोन दिए ठीक है पर डीड नहीं है तो बताओ उसको किस रेट पे मिलेगा 6% पर वो कह रहा है मुझे 8% दो तो ये बात नहीं मानी जाएगी इज इट क्लियर टू ऑल थैंक यू सो मच थैंक यू कैन यू सी मी नो मैम नहीं दिख रहा है अंश दिख रहा है अब दिख रहे हो मैम अब दिख रहे हो दिख रहा है ना मैम दिख रहे हो मैम दिख रहे हो ओके मैं जो शर्मा दिख रहा हूं दिख रही हूं ना अबे हां मैम शर्मा दिख रहा है वेरी गुड आई हैव 40 पार्टिसिपेंट्स मैं सारे पार्टिसिपेंट्स की पिक
खींच रही हूँ, अगर नंबर थी और जिन जिन के भी नाम आ रहे हैं उनके सर को भेज रही हूँ मैं. थैंक यू ऑल. कल का फिर आपको टाइम और वो सब शेयर कर दूंगी, लिंक और टाइम. कल करेंगे थोड़ा सा बीएस पढ़ा है ना चैप्टर? यस मैम पढ़ा है. यस मैम बताओ. नहीं पढ़ा है. पढ़ा तुम आप जो पढ़ाओगे पढ़ेंगे मैम. नहीं पढ़ा. नहीं पढ़ा. फिर आपने गलत किया. आपको पढ़ना चाहिए था. दो आपको पीडीएफ भेजे, आपको पढ़ना चाहिए था. ठीक है, नहीं है तो एनसीईआरटी डाउनलोड कर लो फर्स्ट चैप्टर. करेंगे कंटेंट जो होगा एनसीईआरटी में से करेंगे और असाइनमेंट में आपको अलग से बना के दूंगी. ठीक है, पर आज मैं आपको एक बहुत सिंपल अकाउंट्स का असाइनमेंट दूंगी. आप यू विल एंजॉय इट और साथ साथ में आपको रियली गाइड करूं. प्लीज चैप्टर वन ऑफ बीएस, डोंट टेक थिंग्स लाइटली. आप टाइम नहीं आएगा दोबारा तुम्हारे लिए. ठीक है, ओके, बाय ऑल. एंड करती हूं मैं. बाय. थैंक यू सो मच. थैंक यू.